चिमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। ये सच है कि शादी के कार्ड पे भले आपका नाम हो, लेकिन मेरे दिल पे रोहित का नाम छपा है। हाँ, ये सच है कि मेहंदी मैंने आपके नाम की लगाई है, लेकिन इसकी खुशबू रोहित की है। हेलो, नमस्ते। क्या हम पहले कभी मिले हैं? जी नहीं। तब फिर ऐसा लगता है जैसे मेरी तन्हाई आपकी तन्हाई को पहचानती है। मैं तन्हा नहीं हूं। अपने 400 मेहमानों के बीच मैं भी अकेला नहीं। अकेलापन बाहर नहीं, दिल के अंदर होता है। आपने मेरे दिल को कैसे देख लिया? आपकी खूबसूरत आंखों की चमक मोमबत्तियों का रिफ्लेक्शन नहीं। फिर क्या है? शायद ये वो आंसू है जिन्हें बाहर आने की इजाजत नहीं मिल रही। कोई ऐसा दर्द जो गहरा जख्म बन चुका है। दुर्गा, कहाँ जा रही हो? मैं जी वो क्या छुपा रही हूँ मुझसे? मैं छुपा रही हूँ? कुछ भी तो नहीं। मैं देख रहा हूँ जब से हमारी मंगनी हुई है तुम चुपचाप सी रहती हो, खुश नहीं हो तुम? बहुत खुश हूँ सच। छोड़, जो लड़की मेरी आंखों में आके डाक कर मुझे डांट सकती थी वो आज मुझे नजरें चुरा रही है। तुम्हारे चेहरे पे तुम्हारी चोरी साफ नजर आ रही है। आप क्या कह रहे हैं? मेरे समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। लगता है तुम कुछ नहीं बताओगी, मुझे ही बताना पड़ेगा। जानती हो तुमने मुझसे क्या चुराया है? मेरा दिल। और ये गलती करने के बाद तुम एक और गलती करने जा रही हो। अब कैसी गलती? ऐसे मौसम में हमसे दूर रहने की। मतलब? ये हमारे प्यार की पहली बरसात है, और कहते हैं जो प्रेमी इस बरसात में भीग जाए उनका बंधन अटूट हो जाता है, हमेशा हमेशा के लिए एक हो जाते हैं। Come on, come on. Hey Durga, I love you. Rohit. राज, ये क्या कर रहे हो तुम? हट जाओ पिताजी, मैं इसे जान से मार दूंगा। पागल हो गए हो तुम? रोहित तुम्हारे बचपन का दोस्त है। इसी बात का तो अफसोस है, जो मेरा सब कुछ छीनना चाहता है वो मेरे बचपन का दोस्त है। ये तुम क्या कह रहे हो बेटे? जरूर तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। गलतफहमी में तो अब तक जी रहा था मां। मुझे लगा था कि मुझे घर बसाता देख सबसे ज्यादा खुशी इसे होगी, मगर मैं ये नहीं जानता था कि ये मेरी जिंदगी में दोबारा इसलिए आया है ताकि ये मेरा सब कुछ छीन सके। लेकिन गलती इसकी नहीं, मेरी है। बचपन से इसे मैंने अपनी भाई की तरह समझा। मेरे लिए इस घर में जो कुछ भी आया उसमें से बराबर का हिस्सा मैंने इसे दिया। पर मुझे क्या मालूम था कि एक दिन हिस्सा लेते लेते इसे हिस्सा लेने की ऐसी आदत पड़ जाएगी कि मेरे प्यार में भी अपना हिस्सा मांगने लगेगा। लेकिन आज मैं इसे हिस्सा नहीं, सजा दूंगा।
भैया ये क्या कर रहे हो आप? एक बार इन्हें अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका तो दीजिए। बताइए रोहित भैया, सच्चाई क्या है? सच ये क्या बताएगा? इसकी नीयत तो उसी दिन खराब हो गई थी जिस दिन पहली बार मैंने इसे दुर्गा से मिलाया था। उस दिन तो ये चुप रहा, लेकिन मेरी पीठ के पीछे अपनी बातों से भोली भाली दुर्गा को फुसलाता रहा। राम सिंह, ये देखो मेरे दोस्त की मूर्ति, ये मेरी होने वाली पत्नी ने बनाई है और मैं जानता तक भी नहीं क्यों। दुर्गा के हाथ में मेहंदी भले ही मेरे नाम की है, पर उस मेहंदी की खुशबू इस एहसान फरामोश की है। शादी के बाद दुर्गा भले ही मेरी बाहों में होगी, पर उसकी आत्मा इस मक्कार के कब्जे में होगी। बस कीजिए। जिस दोस्त को आप कमीना, मक्कार और एहसान फरामोश कह रहे हैं, वो आपकी दोस्ती के लिए क्या कुछ कर रहा है आप जानते तक नहीं। ये सच है कि शादी के कार्ड पे भले आपका नाम हो, लेकिन मेरे दिल पे रोहित का नाम छपा है। हाँ ये सच है कि मेहंदी मैंने आपके नाम की लगाई है, लेकिन इसकी खुशबू रोहित की है। मेरे हाथों पे तो क्या, मेरे दिल पे, मेरे दिमाग के हर हिस्से पे रोहित का नाम है, क्योंकि मैं आपसे नहीं रोहित से प्यार करती हूँ। जिसने मेरी आंखों को रोशनी दी, जो मेरा हाथ पकड़कर मुझे प्यार की दुनिया के अंदर तक लेके गया, जिसने जमीन पे मुश्किल से चलने वाली मुझ जैसी लड़की को आसमान के सपने दिखाए, वो बाबू और कोई नहीं रोहित ही है। रोहित ही मेरा बाबू है। हाँ राज साहब, जिसे आप गद्दार और एहसान फरामोश कहकर अपने आप को बड़ा महान समझ रहे हैं, उसने खुद अपने प्यार को आपकी दोस्ती और आपकी खुशियों पर कुर्बान कर दिया। जिसके सिर पे आप इस मेहंदी को चुराने का इल्जाम लगा रहे हैं, वो तो इसके सूखने से पहले ही यहां से चला जाएगा। आपकी और मेरी शादी तो बाबू की जिद थी, उसकी जिद के सामने तो मैंने अपना सिर झुका दिया। लेकिन एक बात अच्छी तरह से सुन लीजिए राज साहब, मैं बाबू से प्यार करती थी, करती हूं और हमेशा करती रहूंगी। देखा डॉक्टर साहब, मैंने कहा था ना मैं सच इसके मुंह से निकलवा के रहूंगा। देख लीजिए सच इसके मुंह से क्या, इसकी आंखों से फूट कर बह रहा है। दुर्गा, मैंने तुम्हें आज इसलिए रुलाया ताकि तुम जिंदगी पर हंस सको। अरे मैं तो तुम्हारे चेहरे पर सिर्फ मुस्कुराहट देखना चाहता था। मुझे पहले पता होता तो मैं तुम्हारे रास्ते से कब का हट जाता। और ये मेरा पगला दोस्त बचपन से अपने आप को बहुत होशियार समझता है ना। अरे बेवकूफ, मुंह से निकला हुआ झूठ दिल से निकले हुए सच के सामने बहुत छोटा होता है। आंखों के जरिए सब कुछ बयान कर देता है।